आज कई दिनों बाद फिर से इस तालाब से ट्रैक्टर से पानी खींचकर किसान की गेहूं का सिंचाई करके पैसा कमाने का अवसर मिला है। इसलिए ट्रैक्टर के लिए पहले डीजल लाना पड़ेगा, क्योंकि ट्रैक्टर का सीजन न होने की वजह से ट्रैक्टर में कई दिनों से डीजल नहीं डाला गया है। इसलिए गाड़ी के पीछे वाली सीट पर डीजल का कैन रखकर डीजल लेने के लिए फ्यूल पंप पर चल देते हैं। और पहले मार्केट पहुँचकर दुकान से एक बोरी गाय भैंस के लिए चोकर लेते हैं, फिर फ्यूल पंप से ट्रैक्टर के लिए डीजल और गाड़ी में भी डीजल लेते हैं। साथ में गोल्डन परी और ब्लैक परी के लिए पेट्रोल को लेते हैं। फिर घर आने के बाद ट्रैक्टर में डीजल डालकर ट्रैक्टर में पीटीओ पुल्ली जोड़ने के लिए ट्रैक्टर के पिछवाड़े से हिच को निकालकर पंखे को घुमाने के लिए पीटीओ पुल्ली लगा देते हैं। और कुछ इस तरह से पानी खींचने के लिए पंखे को जोड़कर ट्रैक्टर में सेक्शन बांधकर पानी खींचने के लिए इस तालाब के पास ट्रैक्टर को लेकर आ जाते हैं। फिर बिना देरी किए ट्रैक्टर को तालाब में घुसाकर पंखे में सेक्शन को जोड़ते हुए पंखे को पानी पिलाकर पाइप को बांध देते हैं। इसी तरह में यही सब करते हुए कई घंटों बीत जाता है। इसलिए बिना देरी किए गेहूं की सिंचाई के लिए ट्रैक्टर को चालू कर देते हैं और हमारे किसान भाई के फसल की फाइनली कुछ इस तरह से सिंचाई होने लगती है।